आप देख रहे हैं SDN न्यूज, मुद्दे की बात आपके साथ। पूर्णिया में एक बार फिर बेखौफ अपराधियों का तांडव। रुपौली में दिन दहाड़े एक जन वितरण प्रणाली के डीलर की गोली मारकर हत्या। इसके अलावा एक गंभीर रूप से घायल हो गए, जिसे इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया गया। मृतक की पहचान लक्ष्मीनिया पंचायत के डीलर कैलाश जायसवाल के रूप में हुई है, जो पॉश मशीन का ट्रेनिंग लेकर वापस घर आ रहे थे। इसी क्रम में उनके साथ ये बड़ी घटना हो गई। बताया जा रहा है कि मृतक प्रखंड मुख्यालय से घर लौट रहे थे। रास्ते में घात लगाए 3 अपराधियों ने डोभा पुल के पास डीलर के आते ही गोली बरसाना शुरू कर दिया। गोली लगते ही डीलर की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। गोली की आवाज़ सुनकर खेत में काम कर रहे लोगों ने अपराधियों का पीछा करना शुरू कर दिया, जिसके बाद अपराधियों ने ग्रामीणों पर ताबड़तोड़ गोली चलानी शुरू कर दी। इस गोलीबारी में एक 21 वर्षीय युवक मिठुन ठाकुर को भी गोली लगी है। इसके बाद ग्रामीणों ने एक अपराधी को पकड़कर जबरदस्त पिटाई कर दी, जबकि 2 अपराधी भागने में सफल हो गए हैं। वहीं घायल अवस्था में मिथुन को सदर अस्पताल लाया गया। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही रुपौली और मोहनपुर पुलिस घटना स्थल पर पहुंची और घायल अपराधी को अपने कब्जे में लेकर पूछताछ करने लगी। बाकी अन्य अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। एक आदमी को आगे में पुल के निकट मारा, उधर से जो मार करके आवाज़ हुआ ना, तो इधर से हमारे घर से ये लड़का मेरा दौड़ा रोड पर दौड़ा, बोला है वहाँ मार दिया। बस इतने में इस पर भी गोली चला, भाग गया अपराधी लोग भाग गया। हाँ, भागते रह गया। भागते भागते आगे में पकड़ाया, काउंट भाग गया। आपके बेटा को गोली कहाँ पे लगा है? हाँ? आपके बेटा को गोली कहाँ पे लगा है? तो बेटा का गोली लगा है पेट में गोली लगा है। क्या नाम है बेटा का? मिथुन ठाकुर। आपका क्या नाम है? हमारा नाम सुबोध ठाकुर। क्या करता था बेटा क्या करता है? बेटा ऐसे दिल्ली पंजाब में रहता था और यहाँ सब्जी उब्जी का खेती करता था।